you guys? We're good. How are you? I am good. Hey guys, मैं हूँ अमिता. कैसे हो आप सब? आई होप कि आप सब अच्छे होगे, अपनी अपनी लाइफ एंजॉय कर रहे होगे. तो गाइज, आज की जो वीडियो है बहुत ही फन वीडियो होने वाली है. आप पूछोगे वो क्यों, तो इसका आंसर है कि मैं आज अमेरिकन लड़कियों से ये पूछने वाली हूँ कि वो इंडियन लड़कों के बारे में क्या सोचती है. क्या वो कभी इंडियन लड़कों को डेट करेगी? क्या कभी वो इंडियन लड़कों से शादी करेगी? तो उनका क्या सोचना है इंडियन लड़कों के बारे में? सो चलिए यहाँ के बहुत ही फेमस बीच वाइकिकी बीच पे चलते हैं, जहाँ पे आपको काफी सारी लड़कियाँ, काफी सारे लड़के देखने को मिलते हैं. और वहाँ चल के बात करती हूँ मैं इन सारी अमेरिकन लड़कियों से कि वो इंडियन लड़कों के बारे में क्या सोचती है. अगर आप सब मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहें, जहाँ पे मैं तुरंत के तुरंत फोटोज वगैरह डालती रहती हूँ लेने के बाद, तो मेरी आईडी है फिट लाइफ बाय अमिता. इंस्टाग्राम पे जाएं, मुझे फॉलो कर लें, आपको मेरी लाइफ की अपडेट्स मिलती रहेगी. क्योंकि वीडियो 2-4 दिन लेट आती है, पर फोटोज इंस्टाग्राम पे स्टोरीज वगैरह में डालती रहती हूँ तुरंत के तुरंत. तो चलिए आज के दिन की शुरुआत की जाए हवाई में, वाइकिकी बीच पे अमेरिकन लड़कियों से मिलकर इंडियन लड़कों के बारे में जानते हैं. सो गाइज, मैं आ गई हूँ बीच पे. आप देख सकते हो मेरे पीछे बीच है, ये काफी लंबा बीच है. वहां से लेके पूरा एक्चुअली ये बीच पे ही ये स्ट्रीट है जिधर रेस्टोरेंट्स वगैरह हैं, आपने देखा ही होगा मेरी पहली वीडियो में. तो चलिए इस बीच के ऊपर चलते हैं और बातचीत करते हैं अमेरिकन लड़कियों से कि वो क्या सोचती हैं इंडियन लड़कों के बारे में. और बीच का व्यू भी मैं आप लोगों को दिखाऊंगी कि कैसा माहौल है हवाई में इस वाइकिकी बीच पे. मैं जा रही हूँ इन तीनों लड़कियों से बात करने और इनसे पूछने कि ये क्या इंडियन लड़कों को डेट करेंगी या नहीं. Melissa, I'm Jaden. I'm Jordan. How are you guys? We're good. How are you? I am good. Is this the first time in Hawaii or? Yeah, it's all of our first times. Yeah. So we're with a group of dancers. We're from Kansas. So we're performing. We're all Americans. We tried out at camp this summer, and we're performing in the Pearl Harbor Memorial Parade. Right. Wow. When is your performance? It's Tuesday. Yeah, tomorrow. Okay. We're going to do a performance and we're going to walk the parade. Oh, wow. Good luck for that. Thank you. All right. So have you guys ever been to India? No. What do you like about India? I think the culture is really cool and like it's definitely interesting and very unique. Have you ever tried Indian food? No, but I heard that, I know it's like a basic food, but I heard curry is really good. Spicy curry. So I really want to try it, but I want to try it at like an authentic place to really get the full experience. There are a lot of Indian restaurants all over the United States. You should try sometime. Definitely will. All right. So if you ever get a chance to date Indian men, would you date an Indian man? I don't know. Maybe. Just whatever happens, happens, I guess. I know. I mean, I would date anyone. It's personality. It's personality. Right. That's what matters, right? Yeah. Have you ever met any Indian man before? Yeah. So I used to do Girl Scouts and one of our leaders, they were from actually India. And so they like lived in our same town and we would go over to their house all the time. And they were like very cultural. Right. So, yeah. Yeah. My YouTube channel is Fit Life by Amita. Okay. Yeah. All right. सवाल पूछते पूछते बहुत तेज बारिश शुरू हो गई है, आप देख सकते हो. और मैं छुपी हुई हूँ जो लाइफ गार्ड लोगों के लिए बना रहता है, तो इसके नीचे आ गई हूँ. आप देख सकते हो चारों तरफ से बहुत सी छोटी सी जगह है ये, तो यहाँ पे आ गई हूँ. और बीच से लोग अभी जो भीगे हुए थे वो तो अभी भी पानी के अंदर है. So where are you guys from? We're from California, from the Bay Area. Bay Area? Yeah. Okay, so it's very close. Four hours flight just, right? Yeah, yeah. Have you ever been to India? No. I've never been to India. No? If you ever get a chance, would you date Indian men? Yeah. Have you ever met any Indian guy? My friends, yeah. I have friends that are Indian. But never dated any Indian? No, never dated an Indian guy before. No? All right. Enjoy your vacation time. Thank you. Yeah? Thank you. Thanks for your time. Guys, बारिश की वजह से बीच अभी थोड़ा खाली हो गया है, पर जैसा आप सबने देखा इन दोनों लड़कियों ने भी यही कहा कि नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं है
इंडियन मैन इंडियन लड़कों को डेट करने के लिए इन्हें बस क्या चाहिए, पर्सनालिटी अच्छी होनी चाहिए जिन्हें भी ये डेट कर रही हैं, या फिर वो इंसान अच्छा होना चाहिए। इन्हें फ़र्क नहीं पड़ता कि वो किस कंट्री से है, किस रेस का है। सो बहुत अच्छा लगता है ये जानकर, और खुशी होती है कि यहाँ जो अमेरिकन लड़कियाँ हैं उन्हें फ़र्क नहीं पड़ता कि कोई बाहर की कंट्री का लड़का है या कोई और है। सो ये काफ़ी ओपन माइंडेड लोग होते हैं अमेरिका के। यहाँ अरेंज मैरिज का कॉन्सेप्ट भी बहुत कम है, बहुत हार्डली आप कभी सुनोगे कहीं दो लोगों की अरेंज मैरिज हुई है। मोस्टली यहाँ पे लव मैरिजेज ही होते हैं, जिसकी वजह से यहाँ पे लोग अपने जो पार्टनर्स हैं खुद सेलेक्ट करते हैं, ये नहीं कि उनके पेरेंट्स उनके पार्टनर सेलेक्ट करते हैं। तो इसी वजह से यहाँ पे लव मैरिज काफी ज्यादा है। हाय, आई एम अमिता। हाय, आई एम हॉली। आई एम शैनन। आई एम मैरी। नाइस टू मीट यू गाइस। हैव यू एवर मेट एनी इंडियन गाय? या इफ यू एवर गेट अ चांस वुड यू डेट इंडियन मैन? It depends. Personality. So race doesn't matter, right? No. No. Okay. What do you like about India? I've never been. Yeah, so. I don't know much about it. But, like the culture is really cool. Yeah, it is. I think it would be fun to experience like stuff like that. Mm-hmm. Right. Like a different culture. Yeah. Have you ever tried Indian food? It's very famous. I don't think so. Maybe like American version of Indian food. Never tried an Indian restaurant? No. There are some like in our city that we live in. Yeah. So where it's are in the you area. From? Florida. Florida. Mm-hmm. Wow, cool city. Yeah. Yeah. I love Miami. It has like different vibe altogether, yeah. right? Yeah. Which city do you live in, Florida? Venice. So like lower than Sarasota? Uh-huh. In Tampa. Okay. It's like just 3 hours away from Miami. Oh, three hours away from Miami. Nice. Enjoy your vacation time. Thank you. Thanks for your time. Yes, thank you. Nice to meet you guys. Nice to meet you. Thanks. So guys, जैसा मैंने बताया कि हर एक अमेरिकन लड़कियों को सिर्फ और सिर्फ पर्सनालिटी और इंसान से मतलब है, यानी कि उन्हें फ़र्क नहीं पड़ता कि वो किस रेस का बंदा है, इंडियन हो या किसी और भी कंट्री का, उन्हें फ़र्क नहीं पड़ता, वो डेट कर सकती हैं किसी भी बंदे को, बट हाँ उसकी पर्सनालिटी अच्छी होनी चाहिए और इंसान अच्छा होना चाहिए ऑफ कोर्स। सो बहुत मज़ा आया इन सारी फन लड़कियों से बात करके, और आई होप कि आप सब भी ये वीडियो एंजॉय कर रहे हो। सो गाइस, चलिए इनसे बात करते हैं और पूछते हैं कि क्या सोचती हैं ये इंडिया के बारे में, इंडियन मेन के बारे में। हाय, व्हाट्स योर नेम? अरसेली। हैव यू एवर बीन टू इंडिया? नो, नेवर। नेवर? नो। व्हाट डू यू थिंक ऑफ इंडिया? आई हैव हर्ड अ लॉट ऑफ थिंग्स, गुड थिंग्स अबाउट इट। लाइक व्हाट? दैट इट्स अ गुड प्लेस टू नो, दैट इट्स, I don't know, that people is friendly, that food is tasty and spicy, but it's good too. Have you ever tried Indian food? Not yet. No? But I'm looking forward. Okay, we're looking forward for it. If you ever get a chance, would you date Indian men? Yeah. All right, thanks for your time. Thank you. Nice to meet you. So guys, कैसी लगी ये वीडियो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना, और आप सबको एक और कमेंट करना है, और आपको ये बताना है कि क्या आप अमेरिकन लड़कियों को डेट करोगे, क्या आप अमेरिकन लड़कियों के साथ रिलेशनशिप में जाना चाहोगे। तो ये कमेंट करके बताना, मैं भी जानना चाहती हूँ कि हमारे इंडियन लड़के क्या सोचते हैं अमेरिकन लड़कियों के बारे में। और अगर आप सबको ये वीडियो अच्छी लगी तो मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। ये वीडियो मैं यही एंड करती हूँ, मिलती हूँ आप सबको अगले वीडियो में। तब तक के लिए स्टे हैप्पी, स्टे फिट, बाय।